ये महिला समुद्र के किनारे कुछ अपना ढूंढ नहीं होती है, तभी उसे नीले कलर की मछली दिखाई पड़ती है और ये इस मछली को उठा लेती है। तब पता चलता है कि पानी ना होने के कारण ये मछली मरी हुई है और जब ये लड़की इसे छूती है तो इसके पेट में कुछ अजीब सा लगता है, तो ये लड़की इसे काटने लगती है और जब ये लड़की इसको काट रही होती है तभी इसके अंदर से कुछ ऐसा निकलता है जिसको देखकर आप लोग चौंक जाओगे। वो देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे छोटू ऐसा नहीं है, लोग लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देंगे और जब इसके पेट को काटते हैं तो इसके अंदर से बहुत सारे